हेलो गाइस, ये देखिए मैंने 3 टी शर्ट मंगाई मीशो से जो बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी है। स्मूथ है बिल्कुल, जैसा आप देख सकते हो। पर जब ये मैंने पहनी तो मुझे बहुत टाइट हो रही है। मैंने एक्सेल मंगाई थी, अब मैंने इसको एक्सचेंज करके डबल एक्सेल मंगा दिया है। आप भी ऑर्डर करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसको ऑफिस वगैरह में पहन के जा सकते हैं।